बेशक सभी जानदारों की मौत और हयात का मालिक वही अल्लाह है। इस छोटे से परिंदे को देखिए, इसकी चोंच किसी दरख्त में घुसकर फंस गई थी। जब इस आदमी ने उसको छूकर देखा तो बज़ाहिर ऐसा मालूम हो रहा था कि ये परिंदा मर चुका है, लेकिन जब इस शख्स ने उसकी चोंच को पेड़ से निकाल दिया तो ज़रा से वक्फे के बाद ही वो परिंदा उड़ गया। बेशक तमाम जानदारों की ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। वही सबको हयात देता है और वही सबको मौत की नींद सुलाता है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है।